पैर का नाखून है या पीला हेलमेट, फंगस की खेती कर रहा है, बेकिंग सोडा में नींबू लगा, मशीन से घिस पपड़ी उड़ जाएगी, नाखून शीशे जैसा चमकेगा रे। होंठ है या जली हुई लकड़ी, सुट्टा मार के कोयला कर दिया, चीनी में शहद मिला और ब्रश से जोर से रगड़, सारा कालापन घिस के गुलाबी निकलेगा रे। पैर की उंगलियों पे ये काला जंग क्यों लगा रखा है? चप्पल पहनने में शर्म नहीं आती? नींबू में मोटा नमक लगा और कस के स्क्रब मार, सारा कालापन घिस के निकल जाएगा रे। समझ गया अपन का काम? शरीर का सारा पत्थर घिस के मखमल कर दिया। ऐसे कड़क जुगाड़ के लिए वीडियो शेयर मार और कमेंट में स्क्रब लिख दे रे, तेरा उस्ताद सब रिपेयर करेगा।